क्या हुआ? बोलो कुछ। एक नीडल का कमाल। आपकी आवाज कैसे चली गई? अच्छा अर्जुन कलाकार है उनका गला। गहरी सांस। पता चला? करंट आया। भगवान अरे बोल दे रहा है। बोलने लग दिया। फिर से बोलो। देखो कितनी नहीं पागल हम है। नहीं अरे वाह, आवाज आ गई। जादू जादू। बुलाओ कीर्ति, बुलाओ तेज बुलाओ। नहीं बुलाएंगे। कीर्ति गई कैसे थी सर उनकी आवाज? जुखाम की वजह से गई और किससे गई? अरे अब तो आ गई भैया। 3 दिन से परेशान है पता नहीं। 3 दिन से परेशान है आप। कल ही आ जाती, कल ही ठीक कर देते सर।